Okay, hi kids. We are again here for the next class, that is electricity for class 10th. In the previous lecture, we have discussed about the electric current. So I hope you all have seen that video, you have completed your homework, and maximum of them you have posted it to me, I checked it. So let's now move forward to electric potential, okay? Now what is electric current? एक बार को एक recap ले लेते हैं और एक revision ले लेते हैं so that हमें पता हो और फिर हम आगे potential बढ़ेंगे. Electric current is nothing but flow of charges. It is rate of flow of charges and current is given by I is equals to Q by T, where I is a current, Q is a charge and T is a time. SI unit of current is ampere, represented by A. SI unit of charge is coulomb, which is represented by C, and SI unit of time is seconds. So that's what we did. Iske baad we discussed various numericals also on the same. Hai na, humne iske related bahut sare numericals bhi kiye the. I, Q or T se related, and I've sent you certain numericals also. Humne definitions bhi ki thi parallelly iske saath saath. Now, let's now move forward to potential. Now, why do charges flow? ये तो हमें पता चल गया कि charges जो हैं वो flow करते हैं. अब charges क्यों flow करते हैं, है ना? पानी क्यों flow करता है? पानी क्यों फ्लो करता है? ड्यू टू द पोटेंशियल, ड्यू टू द डिफरेंस. प्रेशर का डिफरेंस होना चाहिए तो पानी फ्लो करता है ना. एक हॉरिजॉन्टल पाइप ऐसे ही रख दीजिए, कहीं पे पानी कम नहीं है, कहीं पे ज़्यादा नहीं है, पानी विल नॉट फ्लो, है ना, ब्लॉक हो जाएगा. पहाड़ों से पानी नीचे आता है, हिल से पानी नीचे आता है, आपके टैंक से पानी नीचे आता है. क्यों? क्योंकि ग्रेविटी की वजह से देयर इज अ डिफरेंस इन एनर्जी, और वो पानी क्या करता है, फ्लो करता हुआ नीचे आता है. सेम इज अ कॉन्सेप्ट विद फ्लो ऑफ चार्जेस. वाई डू चार्जेस फ्लो? Charges will only flow whenever I create the pressure difference. और यहाँ पे जो pressure है, the term will be known as potential. So whenever there will be a potential difference, charges will flow. ये बात अभी समझ में आती है? जब भी charges flow तभी करेंगे जब जब मेरे पास potential difference होगा, and that term would be given by electric potential. Okay? Electric potential is basically the potential energy possessed by the charges, and we discuss it as electric potential difference. हम क्या पढ़ने वाले हैं? Electric potential difference, which is represented by capital V. ठीक है, electric potential difference is capital V. Basically, this is the minimum potential difference required, or it is basically the amount of work done in taking a charge from one point to another. Okay, so electric potential difference is the amount of work done in taking a charge from one point to another. Okay, so electric potential difference is the amount of work done in taking a charge from one point to another. So this potential difference, or potential जिसको हम voltage भी बोलते हैं, है ना, आपने सुना है जिसको हम voltage भी बोलते हैं. So this is nothing but voltage. So potential difference is given by work done upon charge. ठीक है, इट्स वर्क डन अपॉन चार्ज. सो इट्स गिवन बाय W अपॉन Q. पोटेंशियल डिफरेंस, यूनिट ऑफ पोटेंशियल डिफरेंसेस, क्या यूनिट होगी पोटेंशियल डिफरेंस की? वोल्ट, बिकॉज इट इज बीइंग डिस्कवर्ड बाय अ साइंटिस्ट, वोल्टे. सो उन्हीं के बिहाफ पे इसको अपनी यूनिट मिली है, विच इज वोल्ट. और हम जब इसको रिप्रेजेंट करते हैं, वी रिप्रेजेंट इट लाइक V. ओके, what is the unit of work done? Ninth class में कराया था हमने work done, energy, work done, they all have a unit of joules. So work done की unit क्या है? Work done की unit है joule. बेटा please keep your pen, pencil and a register in your hand and parallelly keep on writing down, है ना, क्योंकि अगर हम अभी सिर्फ देखते चले जाएंगे तो हम भूल जाएंगे. So parallelly अगर हम लिखते जाएंगे अपने registers में
तो हमें बाय हार्ट होते जाएंगे फॉर्मूलाज। मेरे साथ दो न्यूमेरिकल्स आप बोर्ड पे करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा, पैरेलली अपने रजिस्टर्स में करते जाइएगा, और बाकी होमवर्क में अगर न्यूमेरिकल्स कर लेंगे तो कन्फर्म हो जाएगा ये, ठीक है, शॉर्ट शॉर्ट हो जाएगा ये टॉपिक। सो वर्क डन इज जूल, सो यूनिट इज जे। चार्ज, चार्ज की यूनिट तो पिछली क्लास में डिस्कस करी थी, विच इज नथिंग बट कूलम, ओके, विच इज नथिंग बट कूलम रिप्रेजेंटेड बाय सी, है ना। अब हम यहां से 1 वोल्ट को डिफाइन करेंगे, जैसे हमने पिछली क्लास में 1 एम्पियर को डिफाइन किया था। तो 1 वोल्ट को डिफाइन करने के लिए क्या करेंगे, वर्क डन को भी 1 जूल कर दीजिए और चार्ज को भी 1 कूलम कर दीजिए, तो यू विल गेट 1 वोल्ट, है ना। तो लेट्स डू दैट, लेट्स डू, व्हाट डू आई डू, 1 वोल्ट इज इक्वल्स टू 1 जूल अपॉन 1 कूलम, राइट। सो दिस विल बी 1 वोल्ट इज इक्वल्स टू 1 जूल अपॉन 1 कूलम। सो प्लीज डिफाइन व्हाट वुड बी द डेफिनेशन ओवर हियर, व्हाट डू यू राइट डाउन पोटेंशियल। 1 वोल्ट, 1 वोल्ट इज द अमाउंट ऑफ वर्क डन इन टेकिंग अ 1 कूलम ऑफ चार्ज, ओके, इट इज द अमाउंट ऑफ वर्क डन इन टेकिंग अ 1 कूलम ऑफ चार्ज, ओके। प्लीज राइट डाउन द डेफिनेशन, 1 वोल्ट इज इक्वल टू द 1 वोल्ट इज इक्वल टू द अमाउंट ऑफ वर्क डन इन टेकिंग अ चार्ज ऑफ 1 कूलम फ्रॉम 1 पॉइंट टू अदर, ओके। सो इट इज द अमाउंट ऑफ वर्क डन इन टेकिंग अ चार्ज ऑफ 1 कूलम फ्रॉम 1 पॉइंट टू अनादर। 1 वोल्ट इज इक्वल्स टू 1 जूल पर कूलम भी बोलते हैं, ओके। कोई भी चीज जब रेसिप्रोकल में आती है तो हम उसको पर कूलम भी बोलते हैं। वी कैन ऑल्सो राइट डाउन 1 वोल्ट इज इक्वल टू 1 जूल पर कूलम, इस तरीके से भी वी कैन राइट डाउन। दिस फॉर्मूला इज इम्पॉर्टेंट फॉर अस, वी विल डू सम न्यूमेरिकल्स ऑन दिस, ओके। अगर ये टॉपिक क्लियर है तो लेट्स नाउ मूव फॉरवर्ड टू द न्यूमेरिकल्स। बिफोर आई स्टार्ट विद द न्यूमेरिकल्स, सबसे पहले क्योंकि अब हमें ये तो पता चल गया कि करंट को कैसे मेजर करते हैं, करंट को मेजर करने के लिए वी यूज दी एमीटर। अब वोल्टेज को मेजर करने के लिए हम क्या यूज करेंगे, वोल्ट मीटर। सो द डिवाइस विच इज यूज टू मेजर द वोल्टेज इज कॉल्ड वोल्ट मीटर। अच्छा बेटा, एमीटर कैसे लगाते थे सर्किट में, एमीटर इज ऑलवेज कनेक्टेड इन सीरीज विद द सर्किट, while the voltmeter is always connected in parallel to the circuit, okay? So, voltage is measured by voltmeter and it is always connected in parallel। अच्छा, अभी ये सीरीज और पैरेलल में क्यों लगाते हैं, देखो उस कॉन्सेप्ट पे नहीं जा रहे हैं हम, क्योंकि दिस विल बी लिटिल आउट ऑफ कोर्स फॉर यू, बट हाँ थोड़ा सा एक ब्रीफ आइडिया आपको होना चाहिए। वोल्टेज जो है वो हमेशा क्या मेजर करती है, पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करती है। अभी जब हम सीरीज और पैरेलल कराएंगे ना, देन आई विल एक्सप्लेन यू कि क्यों हम वोल्ट मीटर को पैरेलल में लगाते हैं और क्यों एमीटर को सीरीज में लगाते हैं, क्योंकि वहां पे आपको ये समझ में आता है कि सीरीज में जब रेजिस्टेंसेस लगती हैं तो करंट सेम रहता है, और पैरेलल में जब रेजिस्टेंसेस लगती हैं तो वोल्टेज सेम रहता है। तो वहां पे आई विल बी एबल टू एक्सप्लेन यू कि वोल्ट मीटर को पैरेलल में क्यों लगाते हैं। फॉर द टाइमिंग आप इसको सिर्फ अभी ऐसे ही रखिए कि एमीटर जो है वो करंट को मेजर करता है और वो हमेशा सीरीज में लगेगा सर्किट में, जबकि वोल्ट मीटर जो है वो वोल्टेज को मेजर करेगा या पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करेगा, एंड इट इज ऑलवेज कनेक्टेड इन पैरेलल टू द सर्किट, ओके। चलिए लेट्स नाउ डू 1 न्यूमेरिकल, एक क्वेश्चन करने जा रहे हैं। आई होप आप सबने ये डेफिनेशंस और ये सारी चीजें नोट कर ली होंगी, दैट इज व्हाई आई विल इरेज इट। प्लीज पैरेलली मेरे साथ साथ ये सब चीजें लिखते जाइए, इट विल बी गुड फॉर यू, और आपके नोट्स जो है वो हैंडी नोट्स बनते जाएंगे। एट टाइम्स ये जो छोटी छोटी डेफिनेशंस मैंने आपको लिखाई ना, 1 एम्पियर की डेफिनेशन है या 1 वोल्ट की डेफिनेशन है या पोटेंशियल डिफरेंस की डेफिनेशन है या करंट की डेफिनेशन है, एट टाइम्स आई यूज टू आस्क,
है ना, वन मार्कर्स में ये छोटी छोटी डेफिनेशंस आ जाती है, तो इट बी गुड अगर आप ये साथ साथ लिखते जाएं. सो लेट्स स्टार्ट विद द न्यूमेरिकल क्वेश्चन नंबर वन. कैलकुलेट द वर्क डन, कैलकुलेट द वर्क डन, कैलकुलेट द वर्क डन इफ अ चार्ज ऑफ, इफ अ चार्ज ऑफ 5 coulomb moving across 2 points having potential difference 15 volt. वो ये कह रहा है कि कितना वर्क डन होगा अगर मुझे 5 coulomb के चार्ज को मूव कराना है 15 volt के पोटेंशियल डिफरेंस से. तो मुझे निकालना क्या है, वर्क डन. मुझे दिया क्या है, चार्ज जो कि 5 coulomb. मुझे वोल्टेज दी है जो कि 15 volt. मुझे फॉर्मूला पता है दैट पोटेंशियल डिफरेंस इज इक्वल्स टू वर्क डन अपॉन चार्ज. नाउ बिकॉज आई नीड वर्क डन, सो वर्क डन वुड बी इक्वल टू वी इन टू क्यू. कर दीजिए जरा सब्स्टिट्यूट बेटा, V इज 15 एंड Q इज 5 विच इज 75. एंड व्हाट इज द यूनिट ऑफ वर्क डन, व्हाट इज द यूनिट ऑफ वर्क डन, दैट इज जूल, दैट इज जूल. सो आई गेट 75 जूल एज माय आंसर. सिंपल है, इट्स वेरी वेरी सिंपल. लेट्स नाउ मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन. ओके, एक और क्वेश्चन करते हैं. मैं क्वेश्चन एक बारी क्वेश्चन नंबर 2 2 मिनट के लिए वेट कर रही हूँ, जब तक आप ये वाला क्वेश्चन नोट करेंगे. देन आई मूव टू क्वेश्चन नंबर 2. आई गिव यू 1 मिनट टू प्लीज नोट डाउन एंड देन विल मूव फॉरवर्ड टू क्वेश्चन नंबर 2. ओके, उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे. Okay, let's now go to question number 2. So, what is the question number 2 for me for today? Question number 2. What potential difference is required? What potential difference is required to do 100 joule of work? To do 100 joule of work. 100 joule of work to carry charge of 10 coulomb. How, with what potential difference is required to do 100 joule of work to carry charge of 10 coulomb. Okay, so मुझे क्या निकालना है, V, that is my potential difference, वो मुझे calculate करना है. क्या क्या दिया है मुझे, work done which is 100 joules. Then I'll be given the charge, which is 10 coulomb. Now, once again, the formula is potential difference V is equals to work done upon charge. What is work done? That is 100 joules. What is the charge? That is 10. So, I'll get 10 volt. So, potential required is 10 volt. Very, very simple. Okay. So, we are done with the numericals on potential difference. लेट्स नाउ मूव टू सर्किट डायग्राम्स. पिछली क्लास में मैंने आपको इलेक्ट्रिक सर्किट समझाया था. व्हाट वाज एन इलेक्ट्रिक सर्किट, इलेक्ट्रिक सर्किट इज बेसिकली अ कंटीन्यूअस एंड अ क्लोज्ड पाथ व्हिच विल ऑलवेज मेक द फ्लो ऑफ चार्जेस. मैंने आपको बोला ही था कहीं पे भी अगर वायर ब्रेक होगी, कहीं पे भी अगर आप की को ओपन छोड़ देंगे तो यू विल नॉट बी एबल टू गेट द चार्जेस, है ना. बैटरी के टर्मिनल्स अगर लूज रह जाते हैं या वायर के कनेक्शन अगर लूज रह जाते हैं तो करंट फ्लो नहीं करता है. कभी कभी ऐसा होता है कि स्विच जो है वो लूज हो जाता है और इसकी वजह से अप्लायंसेस जो है वो काम नहीं करता है ना. सो वो ब्रेक करता है सर्किट को. सो इसीलिए इलेक्ट्रिक सर्किट एक कंटिन्यूस और क्लोज्ड पाथ है जिसमें से चार्जेस जो है वो फ्लो करते हैं और उसकी वजह से ही मुझे करंट मिलता है और उसी की वजह से पोटेंशियल डिफरेंस भी क्रिएट होता है. तो अब ये सारी चीजें, अब मेरे लिए हर टाइम पे एक बल्ब बनाना या वो सब बनाना विल बी डिफिकल्ट.
तो फिजिक्स में वी हैव सर्टेन सिंबल्स फॉर एवरीथिंग, लाइक बैटरी को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, सेल को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, रेजिस्टर को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है. तो वो सारे सिंबल्स हैं विच आर ऑल्सो बींग गिवन इन योर एनसीईआरटी बुक्स ऑल्सो, है ना. तो प्लीज आप एक एनसीईआरटी अगर आपके पास नहीं है, गूगल पे जाइए और एनसीईआरटी का पीडीएफ ऑनलाइन अवेलेबल है, ठीक है, एनसीईआरटी की साइट पे, वहां से डाउनलोड कर लीजिए. इट बी बेनिफिशियल फॉर यू क्योंकि एनसीईआरटी इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू रीड. सो पैरेलली आप एनसीईआरटी साथ साथ पढ़ते जाइए, ठीक है. लेट्स नाउ डू द सर्किट. सर्किट करने से पहले मैं आपको सारे सिंबल्स करा दूंगी सर्किट के, और उसके बाद वी कैन मूव टू द सर्किट डायग्राम्स. तो लेट्स नाउ मूव टू द सिंबल्स ऑफ वेरियस थिंग्स. कैसे हम सिंबल्स करते हैं, लेट्स नाउ ड्रॉ द सिंबल्स. पहले कुछ सिंबल्स ड्रॉ करेंगे किसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, एंड इन द एंड वी विल ड्रॉ सर्किट, ठीक है. मैं आपको दो क्वेश्चंस दूंगी सर्किट के, दो हम अभी करेंगे, बाकी रिमेनिंग आई विल गिव इट टू यू फॉर द होमवर्क. ओके, लेट्स नाउ गो फॉर सिंबल्स यूज इन सर्किट. सिंबल्स used in circuit. Starting with the first one, पहला symbol करेंगे हम. The first one is cell. ठीक है, कैसे represent करते हैं एक cell को. This is a symbol of cell. ये मेरा positive terminal होता है, ये मेरा negative. जो बड़ा वाला sign है वो positive terminal को represent करेगा और जो छोटा वाला sign है वो नेगेटिव टर्मिनल को रिप्रेजेंट करेगा. ये मेरा सेल है. दिस इज द वे वी ड्रॉ द सेल. प्लीज ये साथ साथ ड्रॉ करते जाइए ताकि आपको याद हो जाए. नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट वन, बैटरी. ओके, हाउ डू आई ड्रॉ अ बैटरी. दिस इज द वे आई ड्रॉ अ बैटरी. नंबर ऑफ सेल्स, मतलब जब बड़े सारे सेल्स एक साथ ज्वाइन हो जाते हैं तो वो बैटरी बन जाती है ना. जब हम बहुत सारे सेल्स को एक साथ ज्वाइन कर देंगे तो विल बिकम अ बैटरी. So this is my battery with the positive and the negative terminal. ये मेरी battery बन गई. Okay, after the battery, let's now move to key. Key open. अगर मुझे key को open दिखाना है तो मुझे बीच में dot नहीं लगाना. Key open का मतलब circuit क्या है? Open है. Circuit open है तो क्या current flow करेगा? नहीं करेगा. Circuit open है तो current flow नहीं करेगा, है ना. So this is key open. Now moving to the next one. की क्लोज्ड. अगर मुझे की को क्लोज दिखाना है तो मैं बीच में डॉट लगा देती हूं. अगर मुझे की को क्लोज दिखाना है तो आई जस्ट मेक अ डॉट इन बिटवीन. सो दिस इज द सिंबल ऑफ की क्लोज्ड. ओके, नाउ हाउ डू आई रिप्रेजेंट अ बल्ब. इलेक्ट्रिक बल्ब. पिछली क्लास में मैंने एक छोटा सा सर्किट बनाया था और तब आपने देखा था. दिस इज अ वे वी रिप्रेजेंट इलेक्ट्रिक बल्ब. Now moving to the next one, after electric bulb, let's now represent a resistor. कैसे represent करते हैं एक resistor को. How do I represent a resistor? This is a resistor, okay? That's the way we represent a resistor. Now moving to the next one, how do I represent ammeter? Before the ammeter, let's now write down, ये क्या है resistor जिसकी value क्या है? Fixed. रेजिस्टर इज, एक बार साथ साथ समझा भी देती हूँ क्या होता है रेजिस्टर. रेजिस्टर इज समथिंग विच इज यूज टू विच इज हैविंग अ रेजिस्टेंस, है ना. किसी भी सर्किट में अगर करंट फ्लो करेगा या कुछ भी चाहिए, मुझे रेजिस्टेंस चाहिए ना, आपके बल्ब की भी रेजिस्टेंस होती है तभी वो ग्लो करता है. हर चीज की रेजिस्टेंस है, जो भी चीज आप सर्किट में कनेक्ट करेंगे उसकी रेजिस्टेंस है. अगर मुझे फिक्स्ड रेजिस्टर रिप्रेजेंट करना है तो दिस इज अ वे वी रिप्रेजेंट अ फिक्स्ड रेजिस्टर. लेकिन अगर मुझे वेरिएबल रेजिस्टर, वेरिएबल रेजिस्टर मतलब जिसकी रेजिस्टेंस बदलती रहे, है ना, मैं जिसकी रेजिस्टेंस अपनी मन मर्जी से बदलना चाहूंगी, दैट इज वेरिएबल रेजिस्टर. आई नो दीज टर्म्स आर लिटिल न्यू टू यू, पहली बार सुन रहे हैं आप रेजिस्टर्स एज फिक्स्ड एंड रेजिस्टर्स एज वेरिएबल्स. तो अभी आपके लिए अभी सिर्फ इनके सिंबल्स पे ध्यान दीजिए, ज्यादा डेप्थ में मत जाइए. एज वी मूव टू दी ओम्स लॉ तब शायद आपको थोड़ा बेटर अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी कि रेजिस्टर्स क्या होते हैं. ओके, सो रेजिस्टर, फिक्स्ड रेजिस्टर को ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं. नाउ मूविंग टू रेजिस्टर जिसकी वैल्यू जो है वो वेरिएबल है. वेरिएबल रेजिस्टर. वंस अगेन सेम इस तरीके से ट्रायंगल्स बनाइए और ऊपर एरो हेड बना दीजिए. इस तरीके से विल शो अ वेरिएबल रेजिस्टर. इसका मतलब है कि रेजिस्टेंस जो है वो चेंज हो रही है. दैट इज अ वेरिएबल रेजिस्टर. दैट्स अ नेक्स्ट सिंबल. नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट वन, एमीटर. हाउ डू आई राइट डाउन एमीटर.
That's my ammeter. Either likhenge positive, either negative. ठीक है, ये मेरा ammeter. Similarly, write down the voltmeter. Voltmeter लिखने के लिए V और ये voltmeter. Next is wire, connecting wire, okay? जो आप use कर रहे हैं, connecting wire is represented by a straight line. जहां पे भी आपको सीधी सीधी line दिखेगी circuit में, वो मेरी connecting wire को represent करेगा. ठीक है, इससे ज्यादा वायर जॉइंट्स भी हैं, देन एक के ऊपर से दूसरी वायर जाते हैं वो वाले सिंबल्स, बट वो सिंबल्स हम 10th क्लास में यूज नहीं करते, है ना. तो जितना हम यूज करते हैं उतना ही वी विल बी डिस्कसिंग, है ना. उससे ज्यादा जो बाकी एक्स्ट्रा है दैट इज नॉट रिक्वायर्ड, वो हम फिर कभी जब मिलेंगे देन विल डिस्कस. ठीक है, तो अभी मुझे जितने भी सिंबल्स चाहिए वो सारे मैंने आपको समझा दिए. प्लीज पैरेलली इन सिंबल्स को ड्रॉ कर लीजिए, दिस इज इंपॉर्टेंट, याद हो जाएंगे आपको साथ साथ. लेट्स नाउ मूव टू अ क्वेश्चन. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 3 फॉर टुडे, आज के लिए क्वेश्चन करते हैं. ड्रॉ अ सर्किट डायग्राम, ड्रॉ द सर्किट डायग्राम विद बल्ब, विद बल्ब वन रेजिस्टर, with bulb one resistor, key, three cells of voltage 2 volt each. अभी इस सर्किट में ना तो मैं एमीटर लगा रही हूं ना ही मैं वोल्ट मीटर लगा रही हूं. ठीक है, अभी मैंने एक सिंपल सर्किट बनाने जा रही हूं. एक बल्ब लेना है, एक रेजिस्टर लेना है, की लेना है, तीन सेल्स लेने हैं जिनकी वोल्टेज 2 वोल्ट की है. अगर मैंने 3 सेल्स ले ली, जैसे ही मेरे पास मल्टीपल सेल्स हो गए तो वो बैटरी बन गई, है ना. जब एक था तो ये, अगर ये बैटरी पे देखा जाए तो इट कंसिस्ट ऑफ 1, 2, 3 सेल्स है ना. वही उसने मुझे बोला कि 3 सेल्स लीजिए, तो आप इस तरीके से ही बनाने वाले हैं. सो व्हाट डू आई डू, मुझे क्या चाहिए सर्किट में, एक बल्ब, ये मेरा बल्ब, एक रेजिस्टर, ये मेरा रेजिस्टर. उसके बाद बोला उसने रास्ते में एक की डाली, की डाल दी, क्लोज कर दी. और एक 3 सेल्स का मतलब क्या है, 1, 2, 3, ये मेरे 3 सेल्स. और क्योंकि तीनों सेल्स हर एक की वोल्टेज 2 वोल्ट है, तो नेट वोल्टेज क्या होगी यहाँ पे, 6 वोल्ट. ये मेरा बल्ब, ये मेरा रेजिस्टर जिसकी रेजिस्टेंस है R, एंड दिस इज माय बल्ब. अब जब भी हम सर्किट बनाएं और उसमें अगर करंट की डायरेक्शन नहीं देते हैं तो वो इनकम्प्लीट होता है. और पिछली क्लास में मैंने आपको बताया था करंट की डायरेक्शन कैसे फ्लो करती है. करंट ऑलवेज फ्लोज फ्रॉम द पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी टू द नेगेटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी, है ना. लास्ट क्लास में हमने किया था, करंट ऑलवेज फ्लोज फ्रॉम पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी टू द नेगेटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी. सो दिस इज द डायरेक्शन ऑफ द करंट. ठीक है, ये मेरा पहला सर्किट डायग्राम. अभी मैं बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जा रही हूं, सिंबल्स के साथ एक बार सर्किट डायग्राम बना लेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि हमें कितना समझ में आया. लेट्स नाउ गो विद दी अनदर सर्किट डायग्राम, एक और सर्किट डायग्राम बनाते हैं. राइट डाउन क्वेश्चन नंबर 4, यहीं पे करा रही हूं मैं. क्वेश्चन नंबर 4, ड्रॉ सर्किट विद 3 रेजिस्टेंसेस, 3 रेजिस्टेंस लेने, 3 रेजिस्टेंसेस, 1 एमीटर, 3 रेजिस्टेंसेस ऑफ रेजिस्टेंस, लेट्स टेक इनकी वैल्यूज ले लेते हैं, ऑफ रेजिस्टेंस 2 ओम, 3 ओम, 4 ओम, एमीटर, की, बैटरी ऑफ 8 वोल्ट. ठीक है, सर्किट बनाइए, 3 रेजिस्टर्स हैं 2 ओम, 3 ओम, 4 ओम के, ऑल कनेक्टेड इन सीरीज, ऑल कनेक्टेड इन सीरीज, एमीटर, की, बैटरी ऑफ 8 वोल्ट एंड वोल्ट मीटर टू मेजर
voltage across 2 ohm resistor. I tried to accommodate each and every concept in these two questions only, ताकि आपको समझ में आ जाए कि क्या है. So I repeat once again, इस question में क्या करना है मुझे, तीन resistances लेने हैं, 2 ohm, 3 ohm, 4 ohm के. बैटरी लेनी है, एमीटर लेना है. एमीटर क्या करेगा, करंट मेजर करेगा. एमीटर हमेशा सर्किट में कैसे लगेगा, सीरीज में लगेगा. अभी लगा करके दिखाती हूँ कैसे लगेगा. वोल्टमीटर क्या होता है, हमेशा पैरेलल में लगता है. अब वोल्टमीटर जिसका पोटेंशियल मेजर करेगा उसके पैरेलल में लगेगा. मुझे तीन रेजिस्टर दिए, 2, 3, 4. अब जब तक मुझे ये नहीं बोलेगा कि किसका पोटेंशियल मेजर करना है, मुझे क्या पता कि वोल्टमीटर किसके पैरेलल में लगाना है. तो इसीलिए से क्वेश्चन में दिया कि वोल्टमीटर टू मेजर द वोल्टेज अक्रॉस 2 ohm. इसका मतलब जो आप वोल्टमीटर लगाने वाले हैं वो किसके पैरेलल में लगाने वाले हैं, 2 ohm के पैरेलल में लगाने वाले हैं. ओके चलिए, लेट्स नाउ ड्रॉ द सर्किट. तो मुझे तीन रेजिस्टर दिए हैं, तीनों के तीनों सीरीज में लगे, 1, 2 और ये 3. ये सीरीज में लग गए मेरे तीनों रेजिस्टर्स. इसके साथ मैंने क्या लगाना है, एक एमीटर लगाना है जो क्या करेगा, एमीटर इज इन सीरीज. ओके एंड देन आई हैव टू कनेक्ट विद अ की ऑल्सो. रास्ते में की भी लगानी है मुझे और इसको कनेक्ट कर देना बैटरी से. अब उसने बोला है कि बैटरी जो है वो 8 वोल्ट की है, तो अकॉर्डिंगली मैंने 8 वोल्ट की बैटरी और करंट को फ्लो करा दिया. ठीक है, अब ये 2 ओम का रेजिस्टर, ये 3 ओम का रेजिस्टर, ये 4 ओम का रेजिस्टर. अब बोला कि पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो 2 ओम का मेजर करना है. 2 ओम का मेजर करना है तो किसके पैरेलल में लगाओगे वोल्टमीटर, 2 ओम के पैरेलल में. किसके पैरेलल में लगाओगे, 2 ओम के पैरेलल. Is it clear? These are the two numericals. एक बार फिर से इन numericals को दोबारा देख लीजिए. I will send you the questions. Circuit बनाने समझ में आते हैं, very good. नहीं आते हैं अभी तक, don't worry. Once we'll move forward with the Ohm's law and we'll do the series and parallel, तो वहां पे हम circuit को दोबारा से उठाएंगे. क्योंकि सिंबल्स कराए थे तो सिंबल्स आपको याद हो जाएं, इसीलिए एक दो सर्किट्स मैंने बनवा दिए ताकि आपको थोड़ा सा आपका हाथ चढ़ने लगे, है ना, आपको समझ में आने लगे कि हम क्या करने वाले हैं. ठीक है, लेट्स नाउ वाइंड अप द क्लास टुडे. एक बार यहीं पे रखते हैं एंड आई सेंड यू द होमवर्क. प्लीज कंप्लीट द होमवर्क एंड सेंड इट टू मी. थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू बच्चों, बाय.